खर्राटे लेना कोई गलत बात नहीं है, लेकिन कई लोगों को बहुत ज़्यादा खर्राटे आते हैं और उनका बीच में वो खर्राटा रुकता है और फिर दोबारा चल पड़ता है। तो इस बात को समझना जरूरी है कि ये खर्राटा हमारा बीच में सांस रोक रहा है। ये हम सबको यही समझाते हैं कि हम नाक से लेकर छाती तक सांस लेते हैं। आपको ये प्रॉब्लम नहीं है, मुझे ये प्रॉब्लम नहीं है, किसी एक इंसान को ये प्रॉब्लम है, तो वो प्रॉब्लम कहाँ है? वो प्रॉब्लम नाक से लेकर छाती के दरमियान में है, जहाँ पे उसका सांस जब भी उसको लग के जाता है तो छोटा मोटा खर्राटा उसका बैक डेट में 10, 15, 20 साल पहले कभी शुरू हुआ होगा। धीरे धीरे वो खर्राटा लाउड होता चला गया। वो लाउड क्यों हुआ? क्योंकि वो उसका स्पेस जो है, जो सांस लेने का कॉलम है, वो धीरे धीरे छोटा होता चला गया। तो ऐसे ही खर्राटे लाउड होते जाते हैं और एकदम से वो खर्राटा बीच में रुकना शुरू हो जाता है। उसको हम बोलते हैं सांस रुकना या स्लीप एपनिया।